जंगल के किनारे एक छोटा बंदर अपनी माँ के साथ रहता था। माँ हर दिन उसके लिए फल ढूंढ कर लाती थी। एक दिन गांव के कुछ लोग जाल बिछाकर माँ को पकड़ ले गए। छोटा बंदर अकेला रह गया। वह हर दिन उसी जगह जाकर माँ का इंतजार करता, पेड़ों पर चढ़कर उसकी तलाश करता। एक दिन गांव का एक बच्चा उसे रोते हुए देखता है। बच्चे का दिल पिघल जाता है और वह अपने पिता की मदद से बंदर की माँ को छुड़वा देता है। माँ और बच्चा फिर से गले मिलते हैं। एक SUSB क्राइब एंड कमेंट तो बनता है माँ बेटे के लिए दोस्तों।